बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बहन भाइयों, आज हम बहुत ज़्यादा ही गरीब फैमिली के पास आए हैं। हम रास्ते में आ रहे थे तो ये प्यारी बहन हमें मिली है, लकड़ियाँ खींच के लेकर आ रही थी कहीं से। हम पूछते हैं इनसे कि इनके घर के हालात कैसे हैं और ये कैसे ज़िंदगी गुजार रहे हैं। अस्सलाम वालेकुम बाजी। वालेकुम अस्सलाम। क्या हाल है बाजी आपका? ठीक, शुक्र है बाजी अल्लाह दा। ठीक है जी, शुक्र है अल्लाह दा। प्यारी बहन आप ये बताएं, आप लकड़ियाँ कहाँ से लेकर आ रही थी? बहुत दूर से। और इन लकड़ियों का क्या करोगी? खाना बनाऊंगी। जलाने के लिए लेकर आई थी? जी। आप मुझे ये बताएं, आपके घर के हालात कैसे हैं? आप लोग ज़िंदगी कैसे गुजार रहे हैं? हालात बहुत सही नहीं है। हालात क्यों सही नहीं है प्यारी बहन? शोहर क्या करते हैं आपके? शोहर काम नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते? बस उसकी थोड़ी जी टांगों का मसला है। टांगों का मसला है? क्या हुआ है उनको? उसकी टांगें टूटी थी, अस्तगफुरुल्लाह। दोनों टांगें। जी। कैसे टूटी थी प्यारी बहन? बस एक किकर तो पे टूट गई, गिरे, और दूसरी पे गोली लगी। काम करने गए थे। फिर ठीक नहीं हुए? बस ठीक है, शुक्र है अल्लाह दा। काम नहीं कर सकते। काम नहीं कर सकते मतलब वजन वाला काम वो नहीं कर सकते क्योंकि वो टूटी हुई हैं और दोबारा जुड़वाई हैं आप लोगों ने? जी। अच्छा, तो आपके कितने बच्चे हैं? दो बच्चे हैं, एक बेटा एक बेटी। जी। अच्छा, तो फिर उनका खर्चा कैसे पूरा होता है? बस छोटे छोटे मासूम है, ये तो दूध भी पीता होगा? जी, मुल दा दूध पीने, डब्बे वाला दूध पीता है? जी। फिर वो तो इतना महंगा है, वो कहाँ से लाते हैं फिर आप लोग? काम करती हूँ। आप काम करती हो? जी। आप क्या काम करती हो? सिलाई करती हूँ, अभी मशीन नहीं है मेरे पास। अच्छा, सिलाई भी करती हो, मेहनत मजदूरी भी करती हो, और सिलाई मशीन नहीं है आपके पास? जी नहीं है। सिलाई कैसे करती हो? बस पहले आई हूँ, थोड़ा जा हाथ तंग थे, बेच दी थी। अच्छा, हाथ तंग होने की वजह से सिलाई मशीन ही बेच दी है? जी, पुरानी है, वो खराब थी पे बनवा के थे, पैसे नहीं है। जी नहीं। आपको क्या लगता है अगर अल्लाह का कोई नेक बंदा आपको सिलाई मशीन ले दे तो फिर आपके घर के जो अखराजात हैं वो पूरे होने लग जाएंगे? जी, थोड़ा सा हाथ खुला हो वैसे ना हो जासे। सही कह रही है, अगर दिन में एक सूट भी सिलाई करती हैं तो घर का खर्चा चलने लग जाएगा। जी, कुछ ना कुछ भी फायदा बंदे को आवे देना। अपने बच्चों के कपड़े बंदा सिलाई कर गिंदे, अपने सिलाई कर गिंदे। सिलाइयाँ इतनी महंगी हैं। अब आप कहाँ गई थी? मक्की छिलन। मेहनत मजदूरी पे? जी। फिर कितने पैसे मिले हैं? हाली नहीं मिले। अभी नहीं मिले? जी नहीं। तो ये बाबा जी आपके क्या लगते हैं? मेरे अब्बा हैं, मामा ससुराल। अच्छा, ससुर रहेंगे आपके? जी। आप मुझे ये बताइए, ये घर आपका अपना है या किराए पे रहते हो? ये अपना है। चलो अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह ने घर तो अपना दिया हुआ है। जी, घर दिया है, बस में थोड़ा दीवारें शिवारें डटियां पहने। हाली फुर्सत कहीं थी, 5-6 साल थी गए। अच्छा, टांगों का जो मसला है भाई को कितने साल हो गए हैं? पहले साल शादी थे, पहले साल। आपकी शादी को कितने साल हो गए हैं? 15 साल। 15 साल हो गए? 14 साल हो गए ऐसे काम को। तो आपकी बेटी कितने साल की है? 6 साल की। 6 साल औलाद अल्लाह पाक ने देर से दी थी, है ना? जी। छोटे छोटे बच्चे इसीलिए हैं। जी। 15 साल माशाल्लाह इनकी शादी को हो गए हैं और बता रही हैं कि शोहर का जो मसला टांगों का बना था, शादी के दूसरे साल ही मसला बन गया था और ये तब ही से इस तरह की ज़िंदगी बेचारी गुजार रही है। आप देखें, बूढ़े से बाबा जी हैं बेचारे, मुझे बहुत ज़्यादा ही दुख हुआ उनको देखकर। कैसे हैं बाबा जी आप? बस शुक्र है, सही बात जाट गुजरता पर शुक्र है। आप क्या करते हैं बाबा जी? आप कुछ नहीं करते, मेरी हाथ टूटी हुई है तो और बुढ़ा बंदा 80 साल की उम्र है, 80 को कम नहीं किया गया तो वो मेरा जरा निक्का है ना, वो फैसलाबाद मेले कमावण की भेजा तो वो डाकू लुके कर 12 बजे का टाइम 12:30 उनके तिलाशी देख वो बेलस कोई 1000-1200 टाइम ला तो बड़ा ही बता तनख्वाह को दे रही 7-8 झाड़े उनके तनख्वाह की थी वते तो खीसा बाहर आए मोबाइल ही वो उठा दे भजन पे सीधी गाल करे मेरे को एक जे वह ना मारे ना वो भज दे को मोटी पिनी से बारे आने तो ये जंग अगली हड्डी टूट गई आई और एक कंपनी वाले चाह गया अस्पताल एक ऑपरेशन उड़े कराया से भाई सारे वाले नावन और रिश्तेदार चवाए अठे भावल पर दूजा ऑपरेशन थिया वो ठीक गई
वो बकरी आई, एक बकरी के टींगले हमर गए बड़े ये सड़क तो सरकारी खड़े ने नाल तो टींगले पता नहीं हाथ छूटा ज़्यादा जाए पैर तिलका बस दूसरी टूट गई इस साल दोस्त दूल्हा का डोर और चलिए बस अल्लाह पाक सेहत दे भाई को भी और आप लोगों को भी सेहत दे। हाँ सेहत है। आमीन आमीन। प्यारी बहन, आपको घर के अंदर सबसे ज़्यादा ज़रूरत और परेशानी किस चीज़ की है? बाजी एक सिलाई मशीन की ज़रूरत है और दूसरी मोटर की। चलो आप परेशान ना हो, अल्लाह पाक आपके लिए आसानियाँ करेगा। वो बेहतरीन कारसाज है, सिले बनाने वाली हमारी रब की ज़ात है। आप देखें अल्लाह पाक ने कितनी दूर से हमें आपके घर में भेजा है, अल्लाह ने वसीला बना कर ही भेजा है। जी आपको क्या लगता है अगर अल्लाह पाक की तरफ से सिलाई मशीन आपको मिल जाए घर में कुछ बेहतरी आएगी? जी ज़रूर आएगी इंशाल्लाह अल्लाह दे हुक्म नाल। अच्छा। ये चलो आप ये जो बच्चों का दूध वगैरह लेते हैं मतलब कि इनका दूध के पैसे तो निकलेंगे, मोहल्ले वाले कपड़े वगैरह सिलाई कराएंगे आपसे? जी हाँ कोई तो पैदा पाएगा जी। हाँ बाकी राशन भी ज़रूरत है थी सके तो। राशन ले गए सरकारी आपको दे देंगे। सरकारी बाबा जी कोई नहीं देता, ये अल्लाह पाक की तरफ से हम देते हैं, अल्लाह पाक की तरफ से होते हैं। जी अल्लाह ने तरफ से अगर हुकूमत देने लग जाए इस तरह तो लोग हर बंदा ए खरीद ना ए, दे। और देखे ना आधी चपारी लाए ना जुम्मा है ना निका वैसी जुम्मा पढ़ा 12 काम कोई नहीं कर सकता नमाज पढ़ते बस 12 काम नहीं कर सकता हो ते ओ आधी तरीक लाए ना मक्की छेल लाए वो कदाई 200 बढ़ गई दिहाड़ी कदाई ये 150 छीलते हैं बाबा जी, ये जो बड़े हैं इसके 300 बढ़ा जी जी ये पड़े हैं ना जी छलियों के वो जो ऊपर जी वाला। जी जी चली साफ ये जाने भाब लेने अच्छा। चला काट लिए है ने बड़ा है चले मेरी बहन आप परेशान ना हो, अल्लाह ताला कोई ना कोई वसीला बनाएगा इंशाल्लाह। ताकि आप इंशाल्लाह ज़रूर। सिलाई मशीन आपको दें, अब मेहनत करें, अपने बच्चों को कुछ ना कुछ पेट भर सकें। ठीक और बच्चों के कपड़े हैं बाजी आपके पास? बाजी भाई बच्चे देते एक दो सोट लिए भाई कहेंगे दिहाली कहीं दे ये देखो ना गर्मियों के कपड़े पहने हुए बच्ची ने और भी। जूता तो देखें आप उसका, जूते भी टूटे हुए हैं। जूता तो देखो कितनी खस्ता हालत में है। जी बस शुक्र है अल्लाह दा जिवें गुजरदी पे शुक्र है। प्यारे बहन भैया आप देखें कि जूता कितना बेचारी बच्ची का टूटा हुआ और इसी तरह बच्ची ने पहना हुआ है। अल्लाह ताला ऐसी गुर्बत किसी भी हमारे दुश्मन बहन भाई को भी ना दे। अल्लाह पाक इनके हाल पर रहम पैदा करे, इनकी परेशानियां दूर करे। प्यारे बहन भाइयों बहुत ज़्यादा ही दुख होता है और ख़ुसूसी दुख तब होता है जब मैं ऐसे बूढ़े माँ बाप को देखती हूँ। बेचारे आप देखें बूढ़े से बाबा जी हुए पड़े हैं और बता रहे हैं कि अब मैं जुम्मा पढ़ने के लिए जाऊँगा और मेरे पास इतनी हिम्मत नहीं है, मैं कोई काम काज नहीं कर सकता। और इनके जो शोहर हैं मतलब बाबा जी के जो बेटे हैं उनकी दोनों टांगें जो हैं वो टूट चुकी हैं और उन्होंने अब दोबारा जुड़वाई हैं, तो वो भारी काम भाई कोई भी नहीं कर सकता। प्यारे बहन भाइयों हमारा वीडियो बनाने का मकसद भी सिर्फ यही है कि जिन बहन भाइयों को अल्लाह पाक ने बेहिसाब रिज़्क दिया है वो अल्लाह पाक के दिए हुए रिज़्क में से थोड़ा थोड़ा हिस्सा मिलाकर इन गरीब बहन भाइयों के साथ ताउन करें। बच्चियों को सिलाई मशीन ले दिया करें, उनके छोटे मोटे कारोबार करा दिया करें, किसी के घर में पानी लगवा दिया करें, किसी को हर महीने राशन दे दिया करें। अल्लाह पाक ऐसी छोटी छोटी नेकियों से बहुत ज़्यादा खुश होते हैं। प्यारे बहन भाइयों कोशिश किया करो कि छोटी छोटी खुशियाँ बांटा करो जिससे गरीब बहन भाई खुश हो जाते हैं। अल्लाह पाक मुझे और आपको इतनी हिम्मत और तौफीक अता फरमाए, आमीन। प्यारे बहन भाइयों अगर किसी भी बहन भाई ने किसी भी हकदार या ऐसी गरीब मुस्तहिक फैमिली की मदद करनी हो नीचे दिए गए स्क्रीन के नंबर पर राब्ता कर सकते हैं। जज़ाकल्लाह खैर। कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा कि हमारा आज का प्रोग्राम कैसा लगा। खुश रहें, खुशियाँ बांटें, सोने रब दे हवाले।